हेलो एंड वेलकम बैक टू स्टमाई स्टूडियो। दोस्तों कैसे हैं आप लोग। दोस्तों जैसा कि आप मेरे आगे देख सकते हैं बहुत सारे ब्लूटूथ पोर्टेबल स्पीकर रखे हुए हैं और ये इतने शानदार स्पीकर हैं, इसका साउंड टेस्ट तो करके मैं आपको सुनाऊंगा ही। उससे पहले मैं इसके फीचर्स भी आपको बताऊंगा, लेकिन वीडियो को आगे बढ़ाऊं उससे पहले मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा। सोनी के ये पोर्टेबल ब्लूटूथ स्पीकर बहुत ही ज़बरदस्त है, एक्स्ट्रा बास के साथ में आते हैं और बहुत लाउड साउंड आपको इसमें मिलता है। आप इनको कहीं पर भी इस्तेमाल कर सकते हैं, इंडोर या फिर आउटडोर, पार्टी में, पिकनिक में, आप कहीं पर भी ले जा सकते हैं। आप ड्राइव कर रहे हैं तो आप कार में भी इनको यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त साउंड आपको इसमें मिलता है और इसका साउंड टेस्ट तो करेंगे ही, उससे पहले मैं इसके फीचर्स आपको बता देता हूँ। तो दोस्तों आज हम सोनी का SRS XB33 अनबॉक्स करने वाले हैं और उसका साउंड टेस्ट करने वाले हैं। उससे पहले उसके खास फीचर्स हम देख लेते हैं। सोनी का 7.5 वाट का ये वायरलेस टेबल टॉप माउंट स्पीकर है। दोस्तों सोनी का ये वायरलेस स्पीकर वाटर प्रूफ है, शॉक प्रूफ है, डस्ट प्रूफ है और रस्ट प्रूफ है, यानी कि डस्ट से और रस्ट से ये सेफ रहता है और अगर ये कहीं गिर जाए हल्का फुल्का, अगर थोड़ी बहुत इसको शॉक लग जाए तो इसमें कोई भी खराबी नहीं आती है। और दोस्तों सॉल्ट वाटर प्रूफ भी है, यानी कि बरसात का जो खारा पानी होता है उससे भी ये स्पीकर खराब नहीं होता है। तो गाइस इसको अनबॉक्स कर लेते हैं। हालांकि हमारे पास ब्लैक, ब्लू और बहुत सारे कलर्स हैं, लेकिन हमने रेड कलर खोला है। दोस्तों सोनी की हमने SRS XB33 के रेड कलर को ओपन किया है और इसका ये वारंटी कार्ड है, 1 ईयर की कंप्लीट वारंटी मिलती है। और देखते हैं इसके अंदर क्या है। चार्जिंग के लिए एक C टाइप केबल दी हुई है, यूज़र गाइड दिया हुआ है, एक रेफरेंस गाइड दिया हुआ है और यही एसेसरीज है साथ में। देखिए काफ़ी प्रीमियम लुक है। स्टार्ट बटन दिया हुआ है, ब्लूटूथ कनेक्ट करने के लिए, पेयर करने के लिए दिया हुआ है, फोल्डर आगे करने के लिए दिया हुआ है और प्लस माइनस का बटन दिया हुआ है और लाइव साउंड के लिए ये दिया हुआ है। पार्टी लाइट्स ये दी हुई हैं, इनके कलर आप चेंज कर सकते हैं, ब्लू, ग्रीन, रेड, जैसे भी आप इसको करना चाहें, या फिर आप चाहते हैं कि बीच बीच में चेंज होती रहे तो ऐप्स के ज़रिए आप इसको बदल सकते हैं। फ्रेंड्स देख सकते हैं ये DC आउट दिया हुआ है, यानी कि आप अपने स्मार्टफोन को चार्ज कर सकते हैं या फिर कोई ऐसा डिवाइस है जिसको C टाइप पोर्ट से आप चार्ज कर सकते हैं। इसके अंदर चार्जिंग का पॉइंट एक मिल जाता है C टाइप और रीसेट का बटन भी आपको इसमें मिल जाता है, लाइट का मिल जाता है, पार्टी चेंज करने के लिए मिल जाता है। आप इसको बंद कर सकते हैं ऐसे, तो ये वाटर प्रूफ हो जाएगा। तो दोस्तों आइए इसका साउंड टेस्ट करते हैं।
दोस्तों इस स्पीकर में लॉन्ग लाइफ बैटरी दी गई है, यानी कि 24 आवर्स तक आप आराम से इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। सोनी के इस कमाल के स्पीकर में लाइव साउंड मोड दिया गया है और आप स्टीरियो साउंड को पेयर कर सकते हैं। और दोस्तों 100 स्पीकर तक आप इसको पार्टी कनेक्ट कर सकते हैं, यानी कि आप दूसरे जो ब्लूटूथ कंपेटिबल स्पीकर हैं उनको आप 100 स्पीकर तक कनेक्ट कर सकते हैं और एक पार्टी चेन बना सकते हैं। और दोस्तों इसमें स्पीकर फोन और वॉइस असिस्टेंट भी आपको मिलता है। चार्जिंग टाइप C दिया गया है और आप इजीली इसको चार्ज कर सकते हैं। दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं इसके अंदर USB पावर पोर्ट दिया गया है, यानी कि इसकी बैटरी का इस्तेमाल करते हुए आप अपने स्मार्टफोन को चार्ज कर सकते हैं। दोस्तों काफी प्रीमियम फीचर्स आपको इसके अंदर मिलता है। एक्स बैलेंस्ड स्पीकर इसमें मिलता है, आपको NFC मिल जाता है, ब्लूटूथ भी आपको कनेक्टिविटी के लिए मिलता है। दोस्तों ये एक्स्ट्रा बास स्पीकर है, आप नॉर्मल बास से थोड़ा ज्यादा बास चाहते हैं तो एक बटन से आप इसको बढ़ा सकते हैं। दोस्तों अगर आप म्यूजिक सुन रहे हैं और बीच में कोई कॉल आ जाती है तो इसके अंदर बिल्ट इन माइक दिया गया है। बिल्ट इन माइक से आप हैंड्स फ्री टॉक कर सकते हैं और कॉन्फ्रेंस कॉल कर सकते हैं, चैट कर सकते हैं। आपको इसके लिए इसको डिस्कनेक्ट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। दोस्तों सोनी के इस स्पीकर में आपको एक्स बैलेंस्ड स्पीकर मिलते हैं, जिसकी वजह से रिचर डीपर साउंड आपको मिलता है। और दोस्तों इसके अंदर जो वॉइस असिस्टेंट है वो गूगल असिस्टेंट को सपोर्ट करता है। और दोस्तों जैसा कि देख सकते हैं इसके अंदर जो पार्टी लाइट दी गई है उसको आप इजीली एक ऐप के जरिए कंट्रोल कर सकते हैं। सोनी का ये वायरलेस बैटरी पावर्ड स्पीकर बुक सेल्फ है और ये टेबल माउंट होता है और इसका जो वेट है 1.1 किलोग्राम है। अच्छी तरह से म्यूजिक एंजॉय किया जाए तो एवरेज 14 आवर्स की बैटरी लाइफ मिलती है और इसके अंदर आपको 2 चैनल स्पीकर मिलते हैं। और दोस्तों इसको ऑपरेट करने के लिए आप सोनी और म्यूजिक सेंटर जैसी ऐप्स डाउनलोड कर सकते हैं। और दोस्तों इसमें बहुत सारे अट्रैक्टिव कलर्स आपको मिल जाते हैं, ब्लू, रेड, ब्लैक और ग्रीन कलर अवेलेबल होते हैं। और दोस्तों ये IP67 वाटरप्रूफ, डस्ट प्रूफ है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि हमें रिक्वायरमेंट किसी और चीज़ की होती है और हम घर पर कुछ और ही खरीद के ले आते हैं। जैसे कि हमें पोर्टेबल स्पीकर लेना है, ये कई बार बहुत काम का होता है, लेकिन हम जो है कुछ और ले आते हैं। जैसे कि हम साउंड बार खरीद लेते हैं जिसकी हमें रिक्वायरमेंट नहीं होती है। कई बार हम इस होम थिएटर को खरीद लेते हैं जिसकी कि हमें ज़रूरत नहीं होती है। और दोस्तों ये 1 बॉक्स स्पीकर आते हैं, इनको भी कई बार परचेज कर लेते हैं जबकि इसकी रिक्वायरमेंट नहीं होती है। लेकिन अगर आपको माइक की रिक्वायरमेंट है तो आप इसको बाय कर सकते हैं। तो दोस्तों सोनी का ये कमाल का वायरलेस स्पीकर आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। और वीडियो अच्छा लगा हो तो दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा और एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिएगा। इसके साथ अगले वीडियो तक के लिए मुझे जाने की इजाजत दीजिए। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।